अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों, कैसे हो। मैं आज आपके लिए लेकर हूँ वीगो का न्यू मॉडल वीगो स्मार्टफोन। इसकी 2 GB रैम है, 16 GB इसकी इंटरनल मेमोरी है, फिंगरप्रिंट है, 4G सपोर्टेड है। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, फिर आपको इसकी मैं खूबियाँ बताता हूँ कैसा मॉडल है वीगो का। ये है वीगो वालों का 1 साल की वारंटी जो जनवरी से स्टार्ट है। चेक कीजिए, फ्रंट साइड ब्लैक, बैक साइड पर्पल कलर, फिंगरप्रिंट, कैमरा, लाइट, स्पीकर, माइक पोर्ट और उसके बाद चार्जर वाली पोर्ट और हैंड फ्री। इसे बैक साइड से ये ओपन होगा वीगो वालों को मॉडल। ये ओपन हो चुका है। 2 सिम, वो भी नॉनो आखिरी साइज, और एक कार्ड डलेगा। इसका मैं आपसे सीज चेक करा दूँ। ये वाला इनका कवर है, हार्ड हैंड फ्री, USB केबल, बैटरी आपको चेक करा दूँ कितनी mAh की है, 3000 mAh। ठीक है, था चार्जर, वीगो वालों की कापी और वीगो वालों की तरफ से एक अदद ग्लास। बैक साइड में लगा दिए, मोबाइल को ऑन करते हैं। ये हमारा मोबाइल ऑन हो रहा है। मोबाइल हमारा ऑन हो चुका है। इसकी हम सेटिंग करते हैं। ठीक है, स्किप करते हैं। देखिए जी, वीगो का मॉडल हमारा ऑन हो चुका है। कैसा लग रहा है वीगो का मोबाइल, देखा है ना। इसकी प्राइस तो मैंने आपको बताया नहीं, प्राइस सिर्फ आपको बहुत प्यारी मिल जाएगी। मैं आपको नीचे लिख दूंगा राइट कमेंट्स में, आप चेक कर लेना। इसकी आपकी मैं खूबी बता दूं, इसकी मेमोरी कितनी है, रैम कितनी है। सिस्टम में अबाउट, डिवाइस, फ़ोन नंबर, 2 GB रैम, स्टोरेज भी आपको चेक करवा दूँ इसकी मैं। ये स्टोरेज है टोटली 16 GB, 723 GB दस्तियाब है। स्टोर मैनेजर भी इसके अंदर है। ठीक, इसे भी ऑन कर सकते हैं आप। फाइल्स, वीगो वालों ने एप्लीकेशन टोटली इंस्टॉल करके दी होती है वीगो मॉडल वालों ने। कैसा लगा आज का हमारा मॉडल। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। अल्लाह हाफिज़।